हेलो एवरीवन एमटी ब्लॉग रे आपन को स्वागत। घर आगे वीडियोटा करिलानी कारण कि ठंडा भी अच्छी आगु पाग भी आप देखी पारे। देखो पाग के अच्छी 5:30 प्लानिंग थी लेकिन बाहर 6टा ही गला एमती किसी कथा ना। आउ दुटा सांग तो आम जाऊँ तेल भरी कहतु तेल भरुँच तेल भरले आम मोर तो आगु तेल भरी आउ यू बाहरी जबार अच्छी डायरेक्ट सीधा किना आंठापाली टिफिन बिफिन कि चा फा अदर किसी किसी नास्ता मस्ती करना आम यू बाहरी पड़ू सीधा डायरेक्ट जीवु गुदगुदा वाटरफॉल ना कि अड लगा गुदगुदा लेकिन गले जगह मस्त बहुत बढ़िया स्पेशल देखा जगह मुझे लगी जहाँ देखी गुदगुदा जगह बहुत बढ़िया वाटरफॉल झरणा फरणा होना सब मस्त अच्छी जहाँ भी। हेलो भाई मैंने आम रास्ता ठीक जानी पार्लुनि जिनसा यहाँ खोजुचु रास्ता कौड़ा ठीक रास्ता कौड़ा आम आकू के किलोमीटर आकू भी पड़ा भालुनी पूरा पहुँची जगह और नास्ता कथा खाया खाना पीना ठीक है आमर जल्दी सब भारी सब से जगह पहुँची सारा जहाँ खाइबू से जगह खाइबू। तो भाई मैंने पहुँची गलु पाखापाखि एवं गोटे किसी गोटे छकर अच्छु छकटा जानी पारनी कि भलसे भी कौन समासीहा 28 किलोमीटर आम इे जीवु एपटे जीवु ए नास्ता मस्ती खाइबू होटेल खाईना फिर बाहर यू आउ थे देख इे आईना अंठा बोले खाई गलानी कारण आम पहला लाइटा आगे बढ़ा चाहिलु जल्दी कि से आम जो पॉइंट से पॉइंट जल्दी पहुँचू से प्लानिंग चलती जल्दी जल्दी खाईना सीधा पूरा गोटे कंटिन्यू पूरा राइडिंग करूँ। Doesn't even matter. I tried so
तो किसी नुआ हबा आज मु केबे एंती सत कथा कहूँ मुझे केबे एंती ठीक अच्छे अच्छी मुझे नहीं गाड़ी के बस नौ किसी नुआ गोटे मजा लगे। Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. आमे पहुंची गलो एबे गुदगुदा जलपत्र एबे आउरी अछि 12 किलोमीटर 12 पॉइंट भूल सॉरी कहले 12 किलोमीटर 12 किलोमीटर अछि पहुंची गलोनी देखंतु लेखा है देखंतु एटे उल्टा देखा तो टिके Got a head full of spiders in a hat that isn't here, in a room full of lighters, all my demons reappear. Broken cigarettes and bullet holes, one more to the chest and I'm alone. Nothing gets me any higher and nothing ever will. Tried to stay sober, tried to stay clean. With me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. पहुंची गलो एबे गुदगुदा देखी देबे थरे बहुत एक्साइटेड अछि केबे मु के आइल फर्स्ट टाइम एटा गुदगुदा मु आइले एडगु 100 किलोमीटर पर ट्रैवलिंग करलु एटा मस्त जगहटा भी बढ़िया है मस्त है सीनरी देखि देबे टिके टिकट एटा काटलु देखंतु आमे भितरे पहुंची गलु अरे आकु जीवा एटा गेट थिला सेकंड गेट जोटा हमें फोटो उठिलु सेटा फर्स्ट गेट थिला देखिबे एटा सेकंड गेट हमर गाड़ी फाड़ी तो अलाउ नै न बाइक नहीं इतलु भूल हेले भी तो फिर मना करले हमको फिर आथरे बैक करी आथरे गाड़ी फिर पार्किंग करी आथरे भेडू भागलु फिर आथरे आउडे गेट जंगल आम जातीय संपद जंगल रे निया लगंतु नहीं बुझी बुझी भी करी पारिबो नहीं जातीय संपद जंगल आम जातीय संपद बंधु देखो दादा हमके नेबे स्टाफ तो छने हमर एडे ए जगार हमको बुले सब जगह बुलेबे एबे केंती केनी अछंती दादा नाटा गाना दादा नाटा गाना गोपाल मुंडा दादा देखंतु गोपाल दादा अछन हमर संगे गोपाल दादा अछन हमर संगे एबे हमु देखाबे एबे देखाबे हमके जगाटा केंती कोन देखन ब्रिज देखंतु बढ़िया बहुत बढ़िया ब्रिज हमर बीजेपी नेता बीजेपी बड़ नेता ओ माय गॉड आसेले कार भी घुरी देछो माने एने आउ दोस्ता केनी मरियो मद पी हाथी जगह है अच्छा दादा कौन हाथी जगह यहाँ बोली कहते हाथी जगह यहाँ पूरा हाथ फात अच्छी लगी ये लॉज भी ना सिस्टम ना किसी अगर लॉज सिस्टम नहीं था कहते हाथी फाती बहुत किसी जंतु थी जगह किसी होनी देखो आम पहुँची गलु ए वाटरफॉल अर्जुन गछ कौटा ओ अर्जुन गछ यहाँ देखो अर्जुन गछ देखो अर्जुन गछ वाटरफॉल केमती लगे आप कमेंट करी कहे बिल्कुल वाटरफॉल पूरा देखा कौन लाइन पे अच्छी बाबू कैमेरा धरना
ଭିତରୁ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲେ କାହା କରୁନାହାନ୍ତି ଗୋପାଳ ଦାଦା ଦେଖନ୍ତୁ ଏଣ୍ଟ୍ରି ବି କରିଦେଲେ ଆମକୁ ମାଛ ଦେଖନ୍ତୁ ମାଛ ଏଠି ପୁରା ଏଠି ଦେଖାଯାଉନି ସବୁ ଖାସ୍ ହେଲେ ବି ଟ୍ରାଏ କରୁଛି ମାଛ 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 ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉଛି ପାଖକୁ ଆଉଛି ଆଉ ଟିକେ ପାଖରେ ମାଛ ଦେଖନ୍ତୁ ହଁ ଯୋଉଟା ନେଇଯାଉ ରାହୁଲ କଲାର ଗୋଟେ ପିଲା ମରିଗଲା ଆଉ କଲେଜର ମାଛ ଦେଖୁଥିବେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମାଛ ମାନେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ମାଛ ଆଉ ଗୋଟେ ପୋଲ ଦେଖନ୍ତୁ ମସ୍ତ ବଢିଆ ପୋଲଟେ ବି ବଢିଆ ହେଇଛି ସିନେରୀ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ନଦୀ ବଢିଆ ସବୁ ବଢିଆ କିଛି ଖରାପ ନାହିଁ ସବୁ ବଢିଆ ଭାରି ବଢିଆ ଓଡ଼ିଆ ଭାରି ବଢିଆ आज लगुनि गला भाया ये चेंजिंग रूम आग था लेकिन चेंजिंग रूम ना देखो गोटे जगह देखा गुदगुदार चेंजिंग रूम भी जाई हो ऊपर को तो देखीदबा ऊपर को जीवा चप्पल पिंधिनी चप्पलटा खोलदेली से जगह आम ए गाधेबू से जिन लगी चप्पलटा खोलदेली देखिए ऊपर जावा कौन अच्छी देखिए ओ ये खाली जस्ट एमती बनाई शो लगी खाली ऊपर किसी थी कि नुआ जिनस कि भी ना ना जिनस से गाधेबू आम देखो से गाधेबू आम देखो गाधा तो रेडी मुझे रेडी है जस्ट मुझे जस्ट पेंट फेंट खोली भी गाधेबी गाधेबू ए देखो सब गाधेबू ए तो गंजी फंजी खोल सब गंजी फंजी बडी बडी सब देखिले बडी आ सब ब्लॉक पूरा गुदगुदा पूरा बुली देलु आज
आ वीडियो सब तो देखिल आगु जहाँ भी अच्छे पोस्ट करी सब जब आप किसी फोटो फोटो देखिए चाहूँ मतलब इंस्टाग्राम भी फॉलो कर फेसबुक भी फॉलो करदे देखीदे सब सरला लास्ट गुड बाय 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 आगु जाऊँ देखुचु रोड पुणी देखी जहाँ देखिबार अच्छी। हेलो भाई मैंने खाऊ देखु बिरियानी करें जिनसा स्टार्टिंग एंट्री करवाटा साहू होटेल कोचिंगटार उठिलु खाइबार स्टार्ट कर जस्ट फ्रेंड आमे किसी जगार किसी ब्लॉग भी कर पारे कारण बहुत टायर्ड भी आम बहुत टायर्ड होती एतकी डस्ट फस्ट पूरा एतकी किलोमीटर फास्ट टाइम एतकी लंग टूर टाइम मार्केट ट्रावेलिंग करूँ एतकी टायर्ड जे आ किसी करहलानी लगी मु जस्ट एवं जस्ट घरे पहुँचली घरे पहुँचिकिना ये मुझे जस्ट आम छात उपर आपन को कहीदे जिनसा आप सब फास्ट लास्ट देखिए वीडियो माने जहाँ जहाँ वीडियो आपन बेक कर देखिए जहाँ भी देखिए और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करदे और नेक्स्ट वीडियो देखा मोर बेल आइकन को टच करदे। नमस्कार नेक्स्ट वीडियो देखा आप संगे।